ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين والحمد لله رب العالمين. محترم حضرات، قرآن کریم کی چھوٹی سی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے کہ اگر اللہ کے نزدیک کوئی دین یا کوئی مذہب ہے تو وہ اسلام ہے. اس مہینے کے متعلق چند باتیں عرض کرنی ہیں. اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ ہم غیر مسلموں کے درمیان رہتے ہیں تو ان کی بہت ساری خصلتیں، ان کی بہت ساری عادتیں ہمارے اندر آ گئی ہیں. اس کی مثال یہ ہے کہ ہم سفر کے مہینے کو سفر کا مہینہ سمجھتے ہیں. سفر کے مہینے کو ہم نعوذ باللہ منحوس سمجھتے ہیں اور اس مہینے کے اندر ہم نیا کام نہیں کرتے. سفر کے مہینے کا معنی ہوتا ہے خالی ہونا. سفر کا معنی خالی کے آتے ہیں اور یہ ہم لوگ سمجھتے آ رہے ہیں کہ اس مہینے کے اندر مکہ المکرمہ کے لوگ سفر کیا کرتے تھے. محرم کا مہینہ، ذی‌الحجہ کا مہینہ، یہ حرمت والے مہینے تھے. ان مہینوں میں وہ لڑتے نہیں تھے، کسی کا مال چھینتے نہیں تھے، کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتے تھے. لیکن جب محرم ختم ہوتا تو اپنی تلواریں نکال لیا کرتے، لڑائی اور دنگے اور فساد شروع ہو جاتے، اور اس کے ساتھ ساتھ سفر کے مہینے میں گھروں سے تجارت کے لیے نکل جاتے، یعنی گھر خالی ہو جایا کرتے تھے. ہم خالی سمجھتے ہیں نیکی سے، ہم خالی سمجھتے ہیں اچھے کام سے، بلکہ یہاں خالی سے مراد یہ تھا کہ جب محرم کا مہینہ ختم ہوتا تو سفر کے مہینے میں مکہ کے لوگ سفر پر نکل جاتے تھے تجارت کے لیے. تو گھر خالی ہونے کی وجہ سے اس مہینے کو خالی کہا جانے لگا کہ یہ مہینہ خالی کا ہے. یہ کیسے خالی کا ہے کہ گھروں میں مرد رہتے نہیں ہیں، چلے جاتے ہیں، اس لیے اس کو سفر کا مہینہ کہا جاتا تھا. اس سے پہلے محرم میں ہم لوگ نکاح نہیں کرتے تھے. الحمدللہ لوگوں میں سمجھ پیدا ہوئی، بوجھ پیدا ہوئی، اب لوگ محرم میں نکاح کرنے لگے. لیکن سفر کے مہینے میں نیا کام نہیں کرتے لوگ. یہ کہتے ہیں کہ نیا کام جو ہے ربیع الاول کے مہینے سے شروع کرنا ہے، سفر کے مہینے سے شروع نہیں کرنا ہے. ایسا نہیں ہے. یہ سفر کا مہینہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ رحمتوں سے برکتوں سے خالی ہے، یہ غلط عقیدہ. ہمارا عقیدہ تو یہ ہے اہل سنت والجماعت کا کہ اللہ نے جو بھی وقت دیا ہے وہ اچھا بنایا ہے اور اچھا بنایا ہے. ہاں اگر کوئی آدمی یہ سوچ لے کہ جمعہ کا دن مبارک دن ہے اس لیے میں جمعہ کے دن سے شروع کروں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. عصر کے بعد کا وقت بڑا اچھا ہے جی، تسبیحات کا وقت ہے، ہم اس وقت دعا کر لیں وہ بھی اچھا ہے. کوئی کہے کہ جمعرات کا دن اچھا ہے تو وہ بھی اچھا ہے. کوئی کہے کہ پیر کا دن اچھا ہے تو وہ بھی اچھا ہے.
कोई कहे कि फजर के बाद का अच्छा है, अगर आप अल्लाह की तरफ से अच्छाई को अपनाना चाहते हैं तो वो हर वक्त अपना सकते हैं, और अच्छाई को अपनाना नहीं चाहते तो फिर कोई भी दिन आपके लिए और मेरे लिए अच्छा नहीं। आजकल ये जो फाल खोलने के मामलात हैं, हर आदमी अपनी कब्र खुदा नहीं सकता और दूसरे से अपने बारे में मालूम करता है कि मैं ये काम कब शुरू करूं। हम फाल के जरिए, नजूमियों के जरिए ये मालूम करना चाहते हैं कि हम ये काम कैसे करें, किस पर फायदा होगा, उसको खुद पता नहीं होता कि मुझे और आपको क्या बता सकता है। शरीयत ने हर चीज की एक हुदूद मुकर्रर की है, अमलियात की हुदूद है, आप अमलियात कर सकते हैं लेकिन उसकी एक हद रखी है, हमारे अकाबिरीन ने तरीका बताया। और दीन को दुनिया बनाना बहुत आसान है, किसी को मैं नहीं कह रहा हूं, मैं अपने आप को कह रहा हूं, अगर दीन की बुनियाद पर इंसान दुनिया बनाना चाहे तो बहुत आसानी से बन जाती है। किसी दीवाने को आप कहिए कि बहुत बड़े पीर साहब है तो लोग मानने लगेंगे। अभी एक सोशल मीडिया पर मशहूर हो रहे हैं नंगे पीर साहब, किसी दूसरे मुल्क के हैं, शरई नहीं पहनते और उनके पीछे लोग घूम रहे हैं, हाथ पकड़ रहे हैं, झूम रहे हैं, सिर्फ झुब्बा पहने हुए लोग कह रहे हैं कि नंगे पीर साहब है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो इस पे असल में लोग बहुत भोले भाले हैं, जो बेवकूफ बनते हैं उनकी कोई गलती नहीं, उनको तो बनाने वाला चाहिए, कितने बेवकूफ आपको चाहिए। एक शेर है बहुत मशहूर है, वो शेर है कि क्या है कि बेवकूफों की कमी नहीं गालिब, एक ढूंढो हजार मिलते हैं। तो वो मेरे और वो आप पर सादिक आती है मिसाल। एक बहुत पुराना वाकया लिखा है कि एक गांव पूरा मुसलमानों का गांव था। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि ये महीना बरकतों वाला महीना है, रहमतों वाला महीना है, आगे मैं इसकी तफसील बताऊं। हम लोग ये समझते हैं कि जिसने जो कह दिया हम उस पर अमल करने, बहुत पुराने जमाने की बात है कि पूरा का पूरा गांव मुसलमानों का, हिंदू बहुत थोड़े से थे उस गांव के अंदर, तो इमाम साहब थे। अच्छा, कदीम जमाने में ऐसा होता था, देहातों में आज भी ऐसा होता है कि जिसके पास गेहूं होता वो गेहूं लेकर दुकान पर जाता, अपना गेहूं देता और चावल ले लेता, दाल देता गेहूं ले लेता, तरकारी देता तेल ले लेता। आज भी चलता है देहातों में बहुत सारे, अपना सामान उनको दे दो, उनका सामान खुद ले लो जितनी जरूरत है। तो मौलाना को 3 महीने में गल्ला मिलता, गल्ला इकट्ठा करते और दुकान वाले के पास जाकर अपना गल्ला दे देते और सामान ले देते। पूरे 3 महीने तक कर्ज लिखता था बनिया जो था वो। तो 3 महीने के बाद जब इमाम साहब सामान लेकर गए, सामान लेने के लिए गए और अपना उन्होंने सामान दिया तो उनका कर्ज अदा नहीं हुआ। तो दुकान वाले ने कहा कि हजरत ऐसा है कि आपने पैसा पूरा अदा नहीं किया, आइंदा मैं आपको सामान नहीं दूंगा। आपने आधे पैसे अदा किए, अगर पूरे पैसे अदा करते तो मैं आपको सामान दे सकता था आइंदा 3 महीने, वरना तो मैं नहीं दूंगा। खामोश आ गए, बहुत परेशान, सामान नहीं मिलेगा, अब क्या करूं। दूसरा दिन जुमा का दिन था, कोई होगा हम जैसा, जुमा के दिन मस्जिद में आए इमाम साहब, आकर कहने लगे कि भाई बहुत अच्छी बातें सब सुनाने के बाद उन्होंने कहा कि बहुत अफसोसनाक खबर मैं आपको सुनाना चाहता हूं। उन्होंने लोगों ने कहा कि क्या खबर है, कहा कि हमारे गांव का जो दुकान वाला है जो गैर मुस्लिम है उसका अकीदा खराब हो गया है और वो फला मसलक को मानने लगा है, हमारे मसलक को छोड़ दिया है उसने, फला मसलक को मानने लगा है। अब लोगों ने कहा तो हजरत क्या करना चाहिए, कहने कि इसका एक ही तरीका है कि उससे सामान ना खरीदा जाए, उसका बायकॉट कर दिया जाए। अरे वो तो ईमान वाला ही नहीं है, वो कोई भी मसलक माने, लेकिन लोग कितने भोले हैं ये बताना चाह रहा हूं। एक दिन हुआ सब बस्ती वालों ने सामान खरीदना बंद कर दिया, 2 दिन हुआ, 3 दिन हुआ, 4 दिन जब हो गए कोई दुकान पर आ नहीं रहा है उसके, 4th दिन उसने अपने किसी मुसलमान दोस्त से कहा कि भाई मेरे पास सामान खरीदने क्यों नहीं आ रहा है, कोई नहीं आ रहा है मुसलमान। उन्होंने कहा तुम्हें पता नहीं है, इमाम साहब ने ऐलान किया है कि तुम्हारा अकीदा खराब हो गया इसलिए तुमसे सामान नहीं खरीद रहे। बनिया समझ गया, दुकानदार समझ गया कि इमाम साहब को सामान न देने की वजह से ये हरकत हुई है। रात में उसने बहुत सारा सामान इकट्ठा किया और रात में जाकर आहिस्ता से दरवाजा बजाया। इमाम साहब ने पूछा कौन,
कहने लगे कि भाई आपका खादिम मुन्नी लाल आया है। दरवाजा खोला, समझ गए कि अच्छा। सामान पेश किया, कहा कि इमाम साहब आप क्यों परेशान होते हैं, आप ये सामान रखिए, आइंदा जब भी आपको सामान की जरूरत हो तो हमारी दुकान पर आइए, सामान खरीदिए, लोगों को भी बोलिए, और आपको आइंदा पैसा भी देने की जरूरत नहीं, आप सामान खरीदते रहिए। इमाम साहब ने कहा भाई अभी तो मैं नहीं बोल सकता, जुमा के दिन बोलूंगा। जुमा आया, जुमा के दिन फिर ऐलान किया कि भाई बनिया मुन्नी लाल ने तौबा कर ली है अपने अकेले से, अब वो सही हो गया है। बिल्कुल यही मिसाल, ये सही मिसाल किसी ने दी है। हकीकत ये है कि आदमी अपना उल्लू सीधा करने के लिए, अपना पैसा बनाने के लिए, या अपनी जिंदगी की आराइश के लिए आज दीन को जीना बना रहा है, इस्लाम को जीना बना रहा है, और ये समझ रहा है कि मैं जो कर रहा हूं मैं दूसरे को बेवकूफ बनाकर बहुत अच्छा कर रहा हूं। जबकि हमें ये मालूम होना चाहिए कि दुनिया में हम किसी को भी धोखा दे सकते हैं, लेकिन यहां जो किरामत कातिबीन बैठे हुए वो तो लिख रहे हैं, और अल्लाह ताला को हम कैसे धोखा दे सकते हैं। अल्लाह ताला तो समी भी है, बसीर भी है, देखते भी है, सुनते भी। तो ये जो है दीन के नाम पर सफर के महीने को खराब बता देना, दीन के नाम पर सफर के महीने को बेबरकत का बता देना, दीन के नाम पर सफर के महीने को नऊज़ुबिल्लाह मनहूस बता देना, ये सब के सब जो है ना, तो उस जमाने में मुशरिकीन ने कहा, हुजूर के जमाने के मुशरिकीन ने सफर के महीने को खाली इसलिए कहा कि घर खाली हो जाते हैं, लोग सफर में निकल जाते हैं, इसलिए मनहूस नहीं कहा, नऊज़ुबिल्लाह इसलिए मनहूस नहीं कहा। जैसे हम कहते हैं, हम कहते हैं कि सफर के महीने में अल्लाह के नबी बीमार हुए, हुए नहीं अल्लाह के नबी सफर के महीने में बीमारी नहीं हुए, आगे इसके बारे में बताऊंगा। सफर का महीना निहायत मुबारक महीना, इस महीने के अंदर जो है बहुत सारी चीजें हैं, और सफर के महीने को तो उलमा ने ये फरमाया सफर नहीं बल्कि सफरुल मुजफ्फर कहना चाहिए। सफरुल मुजफ्फर का मतलब, मुजफ्फर कहते हैं अच्छे को, और सफर और मुजफ्फर इसीलिए कहा गया है। अच्छा, बहुत सारे लोग तारीख को बयान करते हैं और ये कहते हैं कि नऊज़ु बिल्लाह ये वो महीना है जिस महीने में हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में जो फल खाया था और उसके बाद दुनिया में भेज दिए गए, इसलिए महीना सफर का महीना नहूस का महीना है। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये वो महीना है कि जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था, ये महीना नहुसत का महीना है। कुछ लोग ये कहते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अकीदे को बयान करते हैं, और बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि सफर के महीने में हजरत अंबिया अलैहिस्सलाम के इम्तिहानात लिए अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला किसी नबी को मुसीबत में नहीं डालते, वो तो अल्लाह का बरगुजीदा बनता होता है, अल्लाह ताला तो उनसे इम्तिहान लेते हैं और इम्तिहान में कामयाब हो जाता है, अल्लाह ताला उनके मर्तबे को बढ़ाते हैं। तो लोग ये कहते हैं कि इम्तिहान लिए अल्लाह ताला ने नऊज़ु बिल्लाह नबियों को मुसीबत में डाला, और ये मुसीबत वाला महीना है, इसलिए इसको हम सफर का महीना कहते हैं। ये अकीदा भी हमारा बहुत गलत अकीदा है, ये अकीदा नहीं है, बल्कि ये कहना, मैं ये कहूंगा कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान में बेअदबी और गुस्ताखी है। अगर हम ये कहें कि नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह ताला ने ये किया, दरअसल ये है कि ये महीना सफरुल खैर का महीना है, कामयाबी का महीना है। हजरत मौलाना यूसुफ साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, शरीयत के एक किताब है उनकी, उसमें किताब में लिखा कि सफरुल मुजफ्फर इसलिए कहा गया है कि ये कामयाबी का महीना है, और फिर आपने आगे लिखा कि इस महीने को सफरुल खैर भी कहा गया कि ये भलाई वाला महीना है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक की बीमारी दूसरे को नहीं लगती, ये कोई बदफाली चीज है। यानी इस महीने की कोई नहुसत ऐसी नहीं है जो हमारे कारोबार को लगे, जो हमारे जिस्म को लगे। हाँ, कुछ मुतअद्दिद बीमारियां हैं जिससे अल्लाह के नबी ने भी फरमाया है कि उससे बचा जाए, जैसे कोढ़ की बीमारी है,
उससे बचने के लिए फरमाया। खारिश की बीमारी है, खारिश की बीमारी मैं खुजाता रहूंगा, मेरे बराबर में जो बैठा हुआ है उसको भी खारिश शुरू हो जाए, ये लगने वाली बीमारियां हैं। तो इनसे जो हिफाजत के तरीके बताए गए सुन्नत के मुताबिक उन तरीकों को अपना जाए, डॉक्टर से इलाज करवाया जाए, हकीम से दवा खाई जाए, या जो भी तरीका आप चाहते हैं उस तरीके को अपनाया जाए। अलगर्ज ये है कि चंद चीजों के अलावा कोई चीज इस्लाम में ऐसी नहीं है जो मनहूस करार दी गई हो। अगर कोई चीज दुनिया के अंदर मनहूस है और दुनिया के अंदर नहोसत पैदा करती है तो वो नाइंसाफी है। शरीयत ने कहा है कि जिस मुल्क में नाइंसाफी होगी, जिस घर में नाइंसाफी होगी, जिस खानदान में नाइंसाफी होगी, वहां नहोसत ही नहोसत पैदा होगी। हजरत मौलाना रूमी ने मसनवी में एक बड़ा दिलचस्प वाकया लिखा है, एक कहानी उन्होंने लिखी। वो फरमाते हैं कि एक तोता और एक मैना सफर पर निकले। आज साइंस बताता है ना कितने कितने हजार किलोमीटर का जानवर सफर करते हैं परिंदे। तो दोनों सफर पर निकले और सफर पर जाते जाते रात हो गई तो उनको ठहरना था, तो एक बस्ती के पास से जब गुजरे तो बस्ती के पास गुजरते हुए तोता कहने लगा कि ये गांव उजड़ा हुआ गांव है, इस गांव में लोग नहीं रहते। तो उसकी बीवी ने तोती ने कहा कि हाँ ये गांव उजड़ा हुआ है, यहाँ लोग नहीं रहते। तो अब बात कर रहे हैं दोनों के दोनों, तो तोते ने कहा कि क्यों उजड़ा हुआ है पता है तुम्हें? उसकी बीवी ने कहा नहीं मैं नहीं जानती क्यों उजड़ा है। उसने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि इस गांव के ऊपर से उल्लू गुजरा है इसलिए बस्ती उजड़ गई है। आज हम बोलते हैं ना किसी के घर पर उल्लू बैठ जाए तो क्या होता है, लोग परेशान हो जाते हैं। चंद साल पहले, कई साल हो गए, एक साहब मदरसे में आए, यहाँ बड़े परेशान मुझसे मिले, कहने लगे कि हम बहुत परेशान हैं सुबह से। मैंने कहा क्या हुआ? कि हमारे घर में कौवा घुस गया है। मैंने कहा भाई कौवा आ गया? आ गया, कौवा है, चला गया होगा। कि हाँ चला तो गया है, लेकिन हमारे अम्मा ने ये कहा है कि इसका फौरन इलाज करो वरना तो सही नहीं होगा। मैंने कहा नहीं कोई इलाज नहीं, बिस्मिल्लाह कहें आप रहें कि नहीं, हम सब बाहर आ गए हैं घर से कौवे के आने की वजह से। मैंने उनको भेज दिया तो उनको राहत नहीं मिली, किसी साहब के पास गए, उन्होंने उनको कहा कि कौवा आ गया है, ओह बहुत बड़ी मुसीबत में आ गए हो, चलो मेरे साथ चामराजपेट लेकर गए और 5,000 का बकरा खरीद कर लाए। बकरा काटा, कुछ नमक दिया उनको, कहा कि इसको पानी में मिलाकर घर में इसका पोछा लगाओ, अब रहो। तो रहने लगे। 2-3 महीने के बाद मिले, मैंने पूछा भाई अब तो खैरियत है कि नहीं? तुम्हें इलाज ही नहीं बताया, इलाज नहीं करे। मैं फला साहब के पास गया था, एक काला बकरा कटा है, उसके बाद नमक के ऊपर दम कर दिया, उसके बाद हम लोग घर के अंदर गए। ये मनहूसियत है, ये जो है हमारे ईमान की कमजोरी है। कौवा तो कहीं भी आ सकता है, जानवर वो परिंदा है, कहीं भी जा सकता है। तो तोते ने ये कहा कि मुझे ऐसा लगता है इस बस्ती के ऊपर से उल्लू गुजरा है। तो इत्तफाक ये कि वहां उल्लू रहता था और उल्लू ने सुन ली उनकी बात को। उल्लू ने कहा कि उनसे मुलाकात की कि भाई आप मुसाफिर लगते हो, सफर में हो? कहा बिल्कुल सफर में। कहा कि आप मेरे घर चलो और आज की रात मेरे घर में गुजार लो। मौलाना मसनवी ने लिखा है ये वाकया, किसी और ने नहीं लिखा। तो तोता ने कहा कि ये तो बहुत अच्छा आदमी है, देखने में तो उल्लू है, लेकिन ये जो है इस कदर मोहब्बत से बुला रहा है, हमारी दावत कर रहा है, चलो आज इसके घर में कयाम कर लेते हैं। कयाम कर लिया, जो उस वक्त खाने का उसके पास रखा हुआ था वो उसने खिलाया, और खिलाने के बाद सो गए। जब सुबह हुई और तोते ने कहा कि हम जाना चाहते हैं, उन्होंने कहा बिल्कुल जाइए। तो जब तोता और उसकी बीवी मैना यानी तोती जाने लगी तो उल्लू ने कहा कि ये तुम कहां जा रही हो? उसने कहा कि तोते के साथ। उसने कहा कि नहीं, तुम तो मेरी बीवी हो, तुम यहां से कैसे जा सकती हो? तुम नहीं जा सकती, तुम यहीं रहो। तोता बड़ा परेशान हुआ। तोता ने कहा कि तुम हां अपनी सूरत देखो, अपना रंग देखो, तुम तो उल्लू हो और ये मेरी बीवी मैना है, तोती है ये। उसने कहा कि नहीं, तुम्हें अकेले जाना है जाओ, लेकिन तुम जो कह रहे हो ये तुम्हारी बीवी नहीं, ये तो मेरी बीवी। अब लड़ाई हुई, लड़ाई के बाद
उल्लू ने ये कहा कि ऐसा करते हैं कि हम काजी के पास चलते हैं और काजी से फैसला करवा लेते हैं। अब अदालत तो अंधी होती है, अंधी होती है ना अदालत। आपने अदालत के बाहर देखा होगा एक तराजू ले हुए और उसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई, वहां कोई किसी को, वहां तो सिर्फ सबूत देखते हैं और कुछ नहीं देखा जाता। तोता और उल्लू दोनों गए, जाने के बाद उल्लू ने वहां पर सारी तफसील सुनाई कि ये मेरी बीवी है मैना, मेरे साथ रहती है, मेरे घर में रहती है, कल मेरे घर में सोई और सुबह में ये तोते के साथ जाना चाहती है, आप फैसला कीजिए। काजी ने कहा कि नहीं, फैसला ये है कि तुम उल्लू के साथ रहोगी कि तोते के साथ। मानना था फैसला, तोते ने फैसला मान लिया, वापस आए और कहा कि ठीक है अब क्या कर सकते हैं, तुम इसके साथ रहो मैं चलता हूं। जब तोता थोड़ी दूर गया तो उल्लू ने बुलाया कि यहां आओ। तोता वापस आया, उसने कहा कि कहां जा रहे हो, कहने भाई जा रहा हूं अब तो फैसला हो चुका है। कहा कि अपनी बीवी को भी लेते जाओ। उसने कहा कि अब मजाक कर रहे हो, सुबह से लड़ रहे थे अब मजाक कर रहे हो मेरे साथ। उसने कहा कि नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, तुम ले जाओ। तो उसने कहा कि अच्छा फिर तुमने सुबह से मुझे क्यों परेशान किया, काजी के पास ले गए और बार बार कहते रहे कि ये मेरी बीवी है और मेरे साथ में भेज रहे हो। तो उल्लू ने कहा कि भाई तुम जाते हुए ये कह रहे हैं, जब तुम इस बस्ती में आए तो तुमने ये कहा कि ऐसा लगता है कि इस बस्ती से उल्लू गुजरे हैं, उल्लू का गुजर हुआ है इसलिए बस्ती उजड़ गई है। याद रखो उल्लू के रहने के बस्ती उजड़ती नहीं है, बल्कि जब जहां ना इंसाफियां होती हैं वहां की बस्तियां उजड़ जाती हैं। जहां ना इंसाफी होती है वहां से सब कुछ खत्म हो जाता है। हमारे बुजुर्गों ने यही बताया है कि किसी ने उल्लू की आवाज सुनी तो कहने लगा कि इंशाअल्लाह खैर होगी, तो किसी दूसरे ने कहा कि नहीं नहीं तुम्हें पता नहीं है कि जब उल्लू बोलता है तो किसी की मौत की आवाज होती है, जब बिल्ली रोती है तो किसी की मौत की आवाज होती है, जब कुत्ता रोता है तो मौत की आवाज होती है। तो बुजुर्गाने दीन ने फरमाया, उलमा फरमाते हैं कि किसी चीज से खैर आप जरूर ले सकते हैं, बुराई की खैर नहीं ले सकते। बुराई जो है आप नहीं ले सकते, रहमत की उम्मीद तो की जा सकती है। हमारे बेंगलोर के एक बहुत बड़े आलिम दीन हैं, उनका एक बड़ा अजीब वाकया एक दिन उन्होंने सुनाया, मैं बैठा हुआ था, उन्होंने बताया कि वो छोटे से थे, बचपन में थे, महल्ले में जा रहे थे मदरसे से पढ़कर, कौवा आया और उनकी टोपी उड़ा कर ले गया और ले जाने के बाद मीनार पर ले जाकर छोड़ दी टोपी उसने, वो मीनार पर लटक गई। अब औरतें तो बड़ी परेशान होती हैं, उस बच्चे को लेकर उनकी वालिदा किसी आलिम के पास गई और कहा कि आज बहुत बुरा हुआ, हमारा बच्चा मदरसे से आ रहा था और टोपी कौवा उड़ाकर ले गया और मीनार पर लटका दिए जाकर। अब आलिम आलिम होता है, उन्होंने कहा कि मुबारक हो, तुम्हारे बच्चा दीन में बहुत नाम कमाएगा और अल्लाह ताला उसे मकाम अता फरमाएंगे। अल्लाह ने उनको मकाम अता फरमा दिया, यानी खैर ली है, शर नहीं लिया। जब खैर मांगेंगे तो अल्लाह ताला अता फरमाएंगे, और अगर शर मांगेंगे, शर रहमान की तरफ से नहीं है, शर तो शैतान की तरफ से होता है, शर रहमान की तरफ से नहीं होता है। लेकिन आज हम क्या करते हैं, छोटी छोटी सी बातों पर, जी मुहर्रम के महीने में हम शादी नहीं करेंगे, सफर के महीने में नहीं करेंगे, या सफर के महीने में नया कारोबार नहीं करेंगे। सफर के महीने से बहुत सारी चीजें ये हैं कि बहुत सारे अहले अरब ये कहा करते थे कि हर इंसान के पेट में एक सांप होता है, ये अरबों की कहावत है। और जब आदमी को भूख लगती है और पेट खाली होता है तो वो सांप काटता है उसको, और जब खा लेता है इंसान तो फिर वो ठीक हो जाता है। और फरमाया कि उसी सांप के काटने की वजह से इंसान की मौत हो जाती है। ये सब की सब मनगढ़ंत कहानियां हैं, इसका कोई दीन से ताल्लुक नहीं है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। पिछली जो कौमें थी वो यही कौमें थी और यही बदशगुनियां लिया करती थी। अच्छा काम हो जाता तो कहते ये हमारी वजह से हुआ, और बुरा काम होता तो कहते कि ये फला की वजह से हुआ। जैसे कि
कुरान करीम में बहुत सारे वाकयात इस तरह से बयान किए गए हैं, अगर मैं तफसील में जाऊं तो बहुत लंबा वाकया होगा। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल पर जब अल्लाह के इनाम नाजिल हुए, इकराम नाजिल हुए, जन्नत से खाना नाजिल हुआ जी, तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारी वजह से है, हम जो है बहुत अच्छे हैं, हमारे अंदर बड़ी खूबियां हैं। और जब वो परेशान होते, कोई मुसीबत आती, तो नाऊज़ुबिल्लाह ये कहा करते थे कि ये मूसा अलैहिस्सलाम की वजह से हो रही है। परेशानी का आना, मुसीबत का आना, ये अल्लाह का इम्तिहान है, और फजल का होना, बरकतों का होना, ये अल्लाह की रहमत है। अल्लाह जब खुश होते हैं तो अल्लाह ताला इनायत फरमाते हैं। बहुत सारी चीजें हैं। इस्लाम से पहले अरब के काफिर मनहूस कहा करते थे, और ये कहा करते थे कि सफर का महीना मनहूस महीना है, नऊज़ बिल्लाह। किस लिए मनहूस कहते? इसलिए कि जब सफर के महीने में वो लोग सफर शुरू किया करते, हुर्मत वाले महीने में घरों में रहते, और जिनके पास लूट खसोट का काम करते थे, लुटेरे उस जमाने में बहुत थे, तो जब सफर का महीना शुरू होता तो वो अपना जंगलों में छुप जाते, और छुपने के बाद जो काफले जाया करते थे उनका माल लूट लिया करते थे। तो इसलिए वो इसको मनहूस का महीना कहते थे, और ये कहते थे कि ये मनहूसियत का महीना है और इसमें बहुत ज्यादा मनहूसियत है। जबकि ज़माने जाहिलियत में इसके साथ साथ और भी बहुत सारी बदशगुनियां थी, जैसे किसी परिंदे को उड़ा दिया करते थे, उड़ाकर ये कहा करते कि अगर ये परिंदा इस तरफ जाएगा तो ये होगा, अगर फला तरफ जाएगा तो ये होगा, आसमान में इतने चक्कर काटेगा तो ये होगा, या किसी के घर पर बैठ जाएगा तो ये होगा। ये सारी की सारी बदशगुनियां वही थी। और एक तरीका ये भी था, खाना काबा में तीर रखे हुए थे, वो तीर को उठाते, जिसमें ला लिखा होता उसको छोड़ देते, जिसपे नाम लिखा हुआ था, हाँ लिखा हुआ होता, तो वो कहते कि हाँ ये ठीक है, और इसी के मुताबिक फाल निकाल लिया करते और कहा करते कि ये ठीक है। यही फाल देखने का आज जो तरीका है, यही तरीका गलत है। ये फाल निकालने का तरीका, ये नजूमियों का तरीका है। फाल का एक इल्म अलग है, जो नजूमियों का इल्म है वो अलग है, लेकिन हमें आपको उसकी इजाजत नहीं है उस इल्म को सीखने की, इसलिए कि वो गंदा इल्म है। जिस तरह से जादू की हमें जादू सीखने की इजाजत नहीं है, गंदा इल्म है। हाँ, जादू को खत्म करने की आपको इजाजत है। आप कुरान करीम की बहुत सारी सूरतें हैं, आप उनको पढ़ें, उस पर दम करें, इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा। बहुत सारी सूरतें ऐसी हैं, नजरे बद का लग जाना यह हक है, बड़े को भी लग सकती है, बच्चे को भी लग सकती है, बूढ़े को भी लग सकती है, किसी को भी लग सकती है। हाँ, नजरे बद का लग जाना हक है, लेकिन नजरे बद को उतारना, वो कैसे उतारनी चाहिए? हम लोग क्या करते हैं, नजरे बद को उतारने के दो तरीके अपनाते हैं। एक तो बदीन अंदर की निकाल कर उसको मुंह पर, हाथ पर पोंछ कर उसको जला दे देते हैं, ये शरीयत में कहीं नहीं है। एक हम अंडा उतारते हैं, अंडे की कोई शक्ल नहीं है, आप तो अंडे को जाहिर कर रहे हैं, उससे नजर नहीं उतरती। नजर उतारने का ये तरीका है कि जो कुरान की आयतें आपको याद है, अगर कुछ याद नहीं है तो सिर्फ सूरह फातिहा पढ़िए और उस पर दम कर दीजिए, इंशाल्लाह नजर उतर जाएगी। नजर उतारने की भी, नजर तोड़ बहुत खराब होती है, नजर के ताल्लुक से अहादीस में बहुत सारे अहादीस आपको मिलेंगी। नजर के ताल्लुक से बताया गया है कि पत्थर को भी तोड़ देती है, सच है। एक साहब, एक दिन, काफी पुरानी बात है, मुझे याद है, हमारे शिफाखाने में हजरत के पास बैठे हुए थे, नजर की बात चलने की। हजरत ने कहा कि हदीस में हदीस सुनाई हजरत ने, तो उस शख्स ने कहा कि मैं अपना एक वाकया सुनाता हूँ। कहा कि क्या वाकया है? कहा कि मैं ट्रेन का सफर था और मैं मजिस्ट्रिक में अपना खाना लेकर टिफिन में बैठा था। बहुत पहले जो है स्टेशनों पर खाना नहीं मिलता था, अच्छा, तो मैं टिफिन के साथ बैठा हुआ था और ट्रेन में लेट था। उस शख्स ने बताया कि जब ट्रेन लेट हो रही थी और भूख लगने लगी तो मैंने सोचा खाना खा लूं, तो मैंने अपना टिफिन खोला,
माशाल्लाह मुसलमान के घर का खुरमा जो बना होता है चार घर तक खुशबू जाती है। तो उसने कहा कि मेरे पास में खुरमा और खुशका था, तो मैंने अपना जब टिफिन खोला तो मेरे बराबर में एक पंडित बैठा हुआ था, वो मेरी तरफ देखने लगा। यानी खुशबू खाने की इतनी अच्छी थी कि वो परेशान हो गया और मुझे देखने लगा। अब मैं उसको कैसे कहूं कि तुम खाना खा लो, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि चलो इसको कह देते हैं कि तुम भी खा लो। तो मैंने टिफिन दोनों सामने रखे और उस पंडित से कहा कि आप भी खाना खा लें। तो पंडित खामोश रहा और फिर कहने लगा कि आप ऐसा करें, एक निवाला खाना यहाँ जमीन पर रख दें और उस पर सालन डाल दें। उन्होंने कहा कि भाई खाना जमीन पर नहीं डाल सकते ना, आप खा लीजिए आप मेरे साथ में। उसने कहा नहीं नहीं, आप एक निवाला यहाँ पत्थर पर रख दीजिए और इस पर थोड़ा सा हाथ से सालन डाल दीजिए। तो उसने डाल दिया, एक निवाला छोटा सा रखा उस पर थोड़ा सा सालन डाला। तो ये पंडित जो है इसको गौर से देखने लगा। इस शख्स ने कहा कि मैं देख ही रहा था कि खाना काला हो गया, सफेद खाना काला बन गया। तो वो घबरा के बहुत ज्यादा, उन्होंने कहा ये क्या हुआ। उन्होंने कहा कि तुमने बहुत अच्छा किया मुझे खाने की दावत दी, अगर मुझे खाने की दावत ना देते तुम ऐसे ही खा लेते तो तुम्हारे पेट में दर्द हो जाता, इसलिए कि मेरी नजर बहुत गंदी है। उस पंडित ने कहा तो नजर का लगना हक है, लेकिन नजर को अंडे से उतारा जाए ये कहीं इसके कहीं सबूत नहीं है। बहुत सारे और तरीके हैं जो अकाबिरीन से साबित हैं। यानी खाने की चीज को जाया ना किया जाए। जी मुर्गी की क्या गलती थी कि उसने इतनी मेहनत से अंडा दिया और आप उतारे उसको फेंक दे, उसकी कोई गलती नहीं है ना। तो मामला यह है कि शरीयत ने मनहूसियत को तो करार माना ही नहीं है और ये नहीं कहा है कि ये मनहूस है, बल्कि हर चीज अल्लाह ने अपने मोमिन के लिए बनाई है और मोमिन जो है वो अल्लाह के लिए बनाया गया है। तो ये सफर का महीना सफरुल मुजफ्फर है, कामयाबी का महीना है, सफरुल खैर है, भलाई का महीना है। इस महीने को हम मनहूस समझेंगे तो हम में और नबी पाक अलैहिस्सलाम के जमाने में आपके जमाने से पहले जो मुशरिकीन गुजरे हैं उनमें कोई फर्क नहीं हो सकता। इस सफर के महीने में बहुत सारे तारीखी वाकयात पेश आए। हम ये कहते हैं कि महीना मुबारक नहीं है, हजरत फातिमतुज़्ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हजरत अली करमल्लाहु वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर के महीने में ही किया। हजरत अली और हजरत फातिमा की मोहब्बत की मिसालें हम देते हैं और ये दुआएं भी करते हैं कि हमारे और हमारे बच्चों में ऐसी मोहब्बत पैदा हो कि जैसी हजरत फातिमा में थी हजरत अली में थी। तो बताइए सफर का महीना कामयाबी का हुआ नहीं हुआ है, निहायत कामयाबी का महीना है। और इतना ही नहीं, हजरत फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पांच औलादें भी हुई, दो औलादें हयात रही, तीन का इंतकाल हो गया। हम तो सिर्फ हसन हुसैन को जानते हैं, किसी को जानते ही नहीं हम। और खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सफर के महीने में अपना निकाह फरमाया। तो कितना मुबारक महीना है और इस महीने को हम मनहूस समझ रहे हैं। फिर मैंने आपसे अभी अर्ज किया कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि सफर के महीने के आखिरी हफ्ते में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिफाया हुए। जब सफर के महीने में बीमार ही नहीं हुए तो शिफा कहां से हुई? अल्लाह के नबी सफर के महीने में बीमार नहीं हुए। हम कहते हैं कि सफर के महीने के आखिरी चार शुबे को सेहत पाई, ये भी कहीं नहीं मिलेगा, किसी किताब में नहीं मिलेगा। और फिर एक काम होता है, हर इलाके ने अपना अपना बांट लिया है। जो हमारा जुनूब है, साउथ है और जो शिमाल है, शिमाल में क्या करते हैं, गुड़ की और शक्कर की रोटी पकाते हैं। आखिरी चार शुबे को शक्कर की और गुड़ की रोटी पकाकर उसको बांटते हैं और नऊज़ बिल्ला हजरत अम्मा आयशा से मंसूब करते हैं और कहते हैं कि अम्मा आयशा ने हुजूर की सेहत अच्छी होने की खुशी में गुड़ की और शक्कर की रोटी पकाकर बांटी थी। उस जमाने में शक्कर कहां थी? उस जमाने में तो गुड़ भी नहीं था, वहां पर मक्का और मदीने में तो गुड़ भी नहीं मिलता था,
खजूर ही के मीठे बनते थे, खजूर ही से मीठा तैयार होता था, लेकिन हम गुड़ की बनाते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ हरियाली है तो हम क्या करते हैं, साउथ वाले, साउथ में कहते हैं कि हुजूर जो है चारा खुदलने के लिए गए थे, पार्क में गए थे। मदीने में कौन सा चारा था जी, कौन सा पार्क था वहां? ये सब हमारी बनाई हुई बातें हैं, इससे इस्लाम का, दीन का, शरीयत का कोई ताल्लुक नहीं, कोई ताल्लुक नहीं है। मैं और आप तो मक्का और मदीना में बगैर चप्पल के चल भी नहीं सकते, इतनी मोटी जबरदस्त कंकर चुभती है, कितने कंकर है वहां। लेकिन ये सारी चीजें मनगढ़ंत हैं। कुछ इलाके में, मध्य प्रदेश मुंबई के इलाके में क्या होता है, वहां छोले बनाए जाते हैं, चने, चने बनाकर उसको तकसीम करते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने जो है सेहत पाई, इसलिए चना बनाकर तकसीम किया जाता है। कुछ इलाकों में जो घर का बड़ा होता है उससे मिठाई खाते हैं, नौकर काम वाले और घर के बड़े लोग सब के छोटे सब कहते हैं कि अल्लाह के नबी आखिरी 400 रुपए को सेहत पाई, इसलिए आप मिठाई खिलाइए, तो वो मिठाई खिलाते हैं। ये जैसा मैंने आपको शुरू में अर्ज किया, ये वही मसले हैं, और कोई मसला नहीं है। अपनी मकसद के लिए दीन को इस्तेमाल करना, दीन के नाम पर अपना पेट भरना, ये एक आम आज से नहीं है, ये एक जमाने कदीम से चला आ रहा है। जैसे देखा अपना पेट भर लिया दीन के नाम पर। एक बहुत मशहूर किसी बादशाह का वाकया लिखा है कि बादशाह बहुत भोला भाला था, उसने कहा कि ऐसा करते हैं एक नया महल बनाओ और शहर से बाहर जंगल में बनाओ, ताकि वहां की आबो हवा अच्छी हो, वहां मेरी सेहत अच्छी रहे, मैं वहां रहूं। तो बादशाह के कहने पर जंगल में एक महल बना दिया गया, और महल बनाकर जब तैयार हो गया तो बादशाह कयाम के लिए आया, और जब रात को लेटा तो चारों तरफ जंगल में गीदड़ थे। गीदड़ रात को बोलते हैं, रोते हैं, चीखते हैं, उनका मामूल है वो। तो गीदड़ों के बोलने की आवाज आई तो वजीर को बुलाया, और वजीर से कहा कि ये गीदड़ ये क्यों रो रहे हैं, कौन जानवर है? वजीर बड़ा चालाक था, वजीर ने कहा कि हुजूर ये गीदड़ है और ये ठंड की वजह से रो रहे हैं, कह रहे हैं कि हमें ठंड लग रही है। कहा कि अच्छा, हम बादशाह हैं और गीदड़ों को ठंड लग रही है, ये तो बहुत अफसोस की बात है। कितने गीदड़ होंगे? कहा कि जी 1000 गीदड़ है यहाँ जंगल में। कहा कि अच्छा, ऐसा करो कि 1000 कंबल तकसीम कर दो सुबह में। तो 1000 कंबल वजीर ने लिए और अपने घर में खानदान में भेज दिए। दूसरे दिन फिर बादशाह सोने के लिए लेटे तो फिर गीदड़ रो रहे हैं। बादशाह ने फिर वजीर को बुलाया और कहा कि ये क्यों रो रहे हैं, आज क्यों रो रहे हैं? कहा कि हुजूर ये रो नहीं रहे हैं, क्यों? कि हुजूर इनको कंबल मिले हैं, उस खुशी में आपके लिए दुआ कर रहे हैं कि बादशाह कितना अच्छा है। बादशाह ने कहा कि सुभान अल्लाह, कितने अच्छे गीदड़ हैं, इनको कहो कि दुआ करते रहे, कोई बात नहीं, हम भी खुश हैं इनकी दुआ से। तो हकीकत यही है, यही हकीकत है कि आज दीन के नाम पर हम अपना उल्लू सीधा कर लेते हैं, बिल्कुल वजीर की तरह। अपने घर कंबल पहुंचा दिए, पहले दिन गीदड़ बोल रहे थे रोना बता दिया, दूसरे दिन रो रहे थे तो उसको दुआ बता दी। तो इसी तरह से ये जो सफर का महीना है, इस सफर के महीने में हम लोग क्या करते हैं, हम कहते हैं कि खाली का महीना है, मनहूस का महीना, ऐसा कुछ नहीं है। ये महीना बरकतों वाला महीना है, भलाइयों वाला महीना है, और खुसूसन इस महीने के अंदर हम लोग शादियां शुरू हो जाती हैं। तो शादियों के ताल्लुक से अभी हमारे एक साहब आते हैं नमाज में, बड़ी अच्छी बात उन्होंने याद दिलाई, कहने की ये आजकल जो शादियां हमारे लिए वबाले जान बन गई है, इस पर हमें गौर करने की जरूरत है। शादी सबसे अच्छी वो है जो मस्जिद के अंदर कायम किया जाए निकाह, और जितना आप आसानी से आप कर सकते हैं वो किया जाए, वो बाबरकत निकाह है। और अगर मस्जिद के अंदर कायम ना किया जाए तो फिर भी फजूल खर्ची से बचा जाए, इसलिए कि अगर हम शादियों में फजूल खर्ची करेंगे तो फिर क्या होगा। आप यहूदियों की शादियों को देखिए, नसरानियों की शादियों को देखिए, ईसाइयों की शादियों को देखिए, आपको अंदाजा होगा कि उनकी शादियों में खर्च नहीं है कुछ भी, ना तो जहेज का तसव्वुर है, ना शादियों में खर्च का तसव्वुर है। 10-12 साल पहले एक रिपोर्ट आई थी यहाँ अखबारात में
कि बंबई के एक बहुत बड़े ताजिर थे जो अमेरिका में तिजारत करते थे, तो उन्होंने अपने अमेरिका के दोस्त को दावतनामा भेजा कि फला दिन मेरी बच्ची की शादी है, आप तशरीफ लाइए। तो वो अंग्रेज उनकी शादी के लिए आया और जब शादी महल वो वक्त पर पहुंचा कि इसलिए कि अंग्रेज को वक्त का पता है, तो जब वहां पहुंचा तो वहां डेकोरेशन का काम चल रहा था। तो उसने कहा कि शादी का भी टाइम नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि नहीं, एक डेढ़ घंटा तो लेट होता ही है, क्या आप थोड़ी ताखीर से आ जाए। फिर वो आए, शादी में शरीक हुए, वापस चले गए और जाने के बाद उन्होंने वहां से एक खत भेजा और खत भेजने के बाद ये कहा कि फला दिन फला मस्जिद में मेरी बच्ची का निकाह है, आप तशरीफ लाइए। अब ये बड़ा परेशान कि ये तो अंग्रेज था और कह रहा है कि मेरी बच्ची का निकाह है और मस्जिद में है। तो ये साहब भी पहुंच गए और असर की नमाज पढ़ी तो वहां कोई हलचल नहीं थी। देखा तो नमाज में वो मौजूद थे और उन्होंने खड़े होकर ऐलान किया कि नमाज के बाद मेरी बच्ची का निकाह है, सब लोग बैठ जाए, कोई एहतमाम नहीं। बैठ गए, ये भी बैठे, निकाह हुआ। निकाह के बाद खजूर तकसीम हुई। ये अपने दोस्त से मिले, कहा कि मैं ये क्या देख रहा हूं, तुम इतने बड़े ताजिर और तुम तो ईसाई थे और मुसलमान कब हो गए। उसने कहा कि मैं तो मुसलमान हुआ हूं, तुम कब से मुसलमान हो गए, अपने मुसलमान दोस्त से कह रहा। और उसने कहा कि मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया था कि ताकि तुम शादी देख सको और तुम्हें मैं बता सकूं कि मुसलमान तुम नहीं, मैं मुसलमान हूं। उस क्रिश्चियन ने कहा कि मैं मुसलमान हूं और शादी इस तरह से होती है जिस तरह मैंने अपनी बच्ची का निकाह किया है, इस तरह की शादियां तो यहां बहुत होती है। हकीकत यही है। कल एक आलिम दीन की बात में सुन रहा था, हिंदुस्तान के बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं, उन्होंने एक बड़ी दर्दनाक बात बताई, मेरे याद आ गई अभी। उन्होंने कहा कि उनके पास अभी कुछ दिनों पहले एक खत आया और उस खत में एक बच्ची ने उनसे मुखातब होकर पूछा कि हजरत ये बताइए कि मेरे बाप के 6 बेटियां हैं, हम 6 बहन हैं और मेरे वालिद इतना कमा पाते हैं कि घर का खर्च भी मुश्किल से चलता है, घर का खर्च मुश्किल से चलता है और मेरे वालिद तहज्जुद में उठकर रोते हैं। और एक दिन मैंने अपने वालिद के रोते हुए आवाज सुनी और उन्होंने अल्लाह से गिड़गिड़ा कर कहा, ए अल्लाह, मेरी ये 6 बच्चियां मुझे फूल से ज्यादा पसंद हैं, लेकिन मैं इनकी शादी का नज्म नहीं कर सकता, तो मैं क्या कर सकता, मेरे पास कोई इंतजाम नहीं है, मैं इनके लिए क्या करूं। तो उस बच्ची ने उन हजरत को लिखा, हजरत मैं अपने बाप को, मैंने माँ को और बाप को हंसते हुए देखकर एक जमाना गुजर गया है, एक जमाना गुजर गया है, इनको हंसते हुए हमने देखा नहीं है। दोनों मियां और बीवी जो है हमारी शादियों की फिक्र में लगे रहते हैं। तो मैं आपसे, मैंने इसलिए ये खत लिखा है, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूं, क्या इन हालात में हमें खुदकुशी की इजाजत मिलती है या नहीं। बच्ची कह रही है कि आप अगर हमें इजाजत दे तो हम खुदकुशी कर लें ताकि हम अपने माँ और बाप की तकलीफ को ना देख सकें। तो आज के हालात हम इसी में रह गए हैं, इसलिए कि हम मुशरिकीन के दरमियान है, बिल्ली सामने से चली गई तो हम खुद रास्ता काटने लगते हैं, कौन सा महीना अच्छा है कौन सा खराब है इसमें रह गए हैं। अरे हर वक्त और हर चीज और हर दिन अल्लाह ने तो बनाए हैं, हर महीना अच्छा है, कोई महीना मनहूस नहीं है, हर वक्त अच्छा है, हर दिन अच्छा है, हर लम्हे अच्छे हैं। अगर कोई लम्हा अच्छा नहीं है तो वो लम्हा है जो अल्लाह की नाफरमानी में गुजरे, वो दिन खराब है जो अल्लाह की नाफरमानी में गुजरे, वो दिन मनहूस है जो अल्लाह के नबी की नाफरमानी में गुजरे और अल्लाह के नबी की सुन्नत को हम भूल जाएं, बाकी सारे दिन अच्छे हैं। तो इस पर हमें गौर की जरूरत है। ये कोई महीना मनहूस नहीं है। बच्चों को जो अब आप बता देंगे वो उनके जहन में बैठ जाएगा, गोया आपने उनको जो बताया है वो पत्थर की लकीर हो गया है, वो लिखा जाता है और जब उनको याद आएगा कभी 20 साल 25 साल जब उनको जरूरत होगी तो वो बात याद आएगी। तो ये महीने के ताल्लुक से यही बताना है कि आज नेक और भोले भाले लोगों का माल
अय्यार और मक्कार किस्म के लोग धोखा देकर उनसे हासिल कर लेते, धोखा देते हैं कि मैं ये कर दूंगा तुम्हारे लिए, मैं ये कर दूंगा। ऐसा कुछ नहीं है, ना जादू करना हमारे यहाँ है, ना नजूमियों का इल्म है। जितना शरीयत ने हमें बताया गया है, जितना हमें इजाजत है, इतना हम कर सकते हैं, करवा सकते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपसे कहा, बदनजरी है, जादू को खत्म करना है, ये सब ठीक है, लेकिन इन महीनों को हम मनहूस समझकर, लोगों को बेवकूफ बनाकर, और हम ये बताकर कि ये महीना सफर का महीना, खाली महीना है, अगले महीने से काम शुरू करेंगे, ये सब बेकार की बातें हैं। अल्लाह को हमें हिसाब देना है, किसी को देना है या नहीं देना है। लिहाजा अपने आप को हम इन चीजों से निकालें, ये जो बुतपरस्ती है इससे अपने आप को दूर करें। और आज जो हमारे दिलों में ये बातें बैठ गई हैं कि फला दिन ये काम करेंगे, फला महीने में ये काम करेंगे तो अच्छा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, असल शरीयत वो इस्लाम है, इसके मुताबिक हम अपने आप को ढालें और अपनी जिंदगी गुजारने की कोशिश करें। अल्लाह ताला मुझे और आपको कहने सुनने से ज्यादा अमल साले की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावान अलहम्दुलिल्लाह। काबे पे पड़ी जब पहली नजर, क्या चीज है दुनिया भूल गया, क्या चीज है दुनिया भूल गया।